हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आरओ वाटर सपोर्ट चैनल। और आज मैं आपको बताने वाला हूं वायरिंग डायग्राम। और ये जो वायरिंग डायग्राम है वो किस चीज़ की है? वो है आरओ वाटर प्यूरीफायर की। ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो कृपया इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। और जो ऑल वाला नोटिफिकेशन वाला जो बटन होता है उस पर आपको क्लिक करना है। तो देखिए जनरली वायरिंग कैसे होती है। तो आप जानते हैं कि एक स्विच मोड पावर सप्लाई होता है, शॉर्ट में उसको एसएमपीएस बोलते हैं। वो करता क्या है कि जो 220 वोल्ट एसी पावर होता है उसको 24 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट कर देता है। और जनरली उसी से आरओ का बूस्टर पंप या यूवी एलईडी या सोलनॉइड बल्ब रन करता है। जनरली 3 स्पेयर हम लोग यूज करते हैं। तो यहाँ लिख देते हैं बूस्टर पंप और एक सोलनॉइड बल्ब और एक यूवी एलईडी। अब बताइए, ये तीनों बंद भी होना चाहिए। कहने का मतलब है कि जब स्टोरेज टैंक के अंदर जब पानी पूरा भर जाएगा तो सिस्टम आपका बंद भी हो जाना चाहिए। यानी कि बूस्टर पंप अगर बंद नहीं होगा तो फिर क्या होगा कि जो आरओ का स्टोरेज टैंक होगा वो ओवरफ्लो कर जाएगा। तो बंद करने के लिए हम लोग करते क्या है कि एक माइक्रो स्विच का यूज करते हैं। जो माइक्रो स्विच फ्लोट बल्ब के बॉडी के साथ स्क्रू के हेल्प से टाइट रहता है। तो आप जानिए कि यहाँ जो पावर सप्लाई होने वाला है फ्लोट बल्ब में, वो एक थिम्बल के हेल्प से इस माइक्रो स्विच में आने वाला है। और मान करके चलिए कि यही आपका पॉजिटिव वायर होगा, जिससे एक और थिम्बल के हेल्प से ये बूस्टर पंप में चला जाएगा और यही सोलनॉइड बल्ब में भी चला जाएगा और फिर यूवी एलईडी में चला जाएगा। और फिर आगे देखिए, ये जो वायर है जिसको हम नेगेटिव वायर मानेंगे, तो इससे कनेक्शन इस बूस्टर पंप के साथ भी हो जाएगा और इसका कनेक्शन सोलनॉइड बल्ब के साथ भी हो जाएगा और इसी का कनेक्शन एक यूवी एलईडी या यूवी चॉक के साथ भी हो जाएगा।